फ्रेंड्स देखिए, एक होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। ये इसका कॉस्ट प्रॉब्लम है, तो अभी मैं इसको आपको लगा के दिखाऊंगा। तो देखिए, ये मैंने सीरीज बोर्ड पे लगा दिया हूँ। तो देखिए ऐसा साउंड आता है, नॉइस आता है। तो जैसे कि हम लोग पहले तो ये मेरा स्पीकर भी लगा देता हूँ बैक साइड में। देखिए